आज मैं नूडल्स खाकर घर वापस जा रहा होता हूँ तभी भैया, क्या आपके बचे हुए नूडल्स मैं खा सकती हूँ? बदले में मैं आपको ये दूंगी भाई, मुझे खाने दो ना, मैंने 2 दिन से कुछ नहीं खाया है। बेटी चलो मैं तुम्हें दूसरा नूडल्स खिलाता हूँ। शुक्रिया भैया। बेटी वैसे इतनी रात को बाहर अकेली क्या कर रही हो? मैं माँ को ढूंढ रही थी और पापा काम पर गए हुए हैं। नूडल्स खाने के बाद मैं तुम्हारे साथ चलूंगा और दोनों तुम्हारे पापा का इंतजार करेंगे। ठीक है भैया, आप चले जाओ, मैं खुद पापा का इंतजार करूंगी। कोई बात नहीं बेटी, वैसे तुम्हारी माँ कहाँ गई है? माँ आसमान में रहती है, वो देखो वहाँ। कभी कभी मुझे माँ की गोद में सोने का मन करता है। वो बेचारी बच्ची माँ के प्यार से बहुत दूर थी। उसके बाद वो बच्ची जमीन पर एक चित्र बनाने लगती है। जब मैं वो चित्र देखता हूँ मेरी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो बच्ची अपनी माँ का चित्र बनाकर उसकी गोद में सो रही होती है। ये देखकर मुझसे रहा नहीं जाता और अगले ही दिन मैं उस बच्ची को नई जिंदगी देने के लिए उसे स्कूल भेजता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वो एक अच्छी जिंदगी जिए।